जब मैं विदेश से लौटी तो मैंने देखा मेरी पुरानी दोस्त गरीबी में जिंदगी गुजार रही थी। प्रिया देखो मैं आ गई। तुम विदेश में पढ़ने जा रही हो, क्या हम फिर कभी मिल पाएंगे? प्रिया जल्दी चलो, देर हो रही है। 1 मिनट रुको, ये लो, मुझे कभी भूलना मत, फोन करते रहना। चिंता मत करो, हम हमेशा अच्छे दोस्त रहेंगे। क्या तुम मुझे अपनी एक जोड़ी कपड़े दे सकती हो? मैडम मेरे कपड़े क्यों? फिर मैं अपनी सेक्रेटरी के कपड़े पहन कर जाती हूँ। पूजा, क्या मैं तुम्हें याद हूँ? अरे प्रिया, तुम विदेश से कब आई? क्या तुम यहाँ काम करती हो? हाँ, मैं यही काम करती हूँ। नौकरी मिलना बड़ा मुश्किल है। मैं फूड डिलीवरी का काम करती हूँ। अरे इन बातों को छोड़ो, चलो साथ में खाना खाते हैं। ठीक है चलो। प्रिया, ये होटल तुम्हें महंगा नहीं लग रहा है? अरे नहीं, इसमें बहुत सस्ता खाना मिलता है। अच्छा, फिर हम आधा आधा बिल चुका देंगे। ठीक है, मैं बाथरूम होकर आती हूँ, टेबल नंबर 32। मैडम, आपके कुल 1000 रुपए हुए। क्या आप मेरी एक मदद कर सकती हो? मैं आपको 800 रुपए दूंगी। आप मेरी दोस्त को 200 का बिल बताना। ठीक है। क्या बिल चुका दिया? हाँ, 400 का बिल आया है। आप मुझे 200 दे देना। ये सुनकर तो मेरा भरोसा ही टूट जाता है। ठीक है, मैं तुम्हें वीचैट पर भेज दूंगी। अब मैं चलती हूँ।